एक मैजिक गांव था जहां हर सुबह सूरज के साथ रंग बिरंगी चमक हवा में उड़ती थी। गांव के बीच एक पुरानी झाड़ थी जिसे सब जादू का दरवाजा कहते थे। एक दिन एक छोटा लड़का आरिफ उस झाड़ को छूकर बोलता है, मुझे मदद चाहिए। झाड़ चमक उठती है और तुरंत उसके सामने एक छोटा सा चमकीला परिंदा आता है। परिंदा उसको गांव के नीचे छुपी एक रोशनी वाली नदी तक ले जाता है। नदी का पानी जैसे ही आरिफ हाथ में लेता है, उसका हर डरा हुआ काम आसानी से हो जाता है। शाम को गांव में रंग बिरंगी रोशनी फैल जाती है। सब लोग खुश होते हैं और कहने लगते हैं, जादू तभी चलता है जब दिल में साफ नीयत हो।